लड़ते लड़ते रख देता था टाप कूद कर गैरों पर, हो जाता था खड़ा कभी अपने चंचल दो पैरों पर। आगे आगे बढ़ता था वह फूल न पीछे मुड़ता था, बाज नहीं खगराज नहीं पर आसमान में उड़ता था। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं साहित्य तांडव। ये है हल्दी घाटी का छोटी एक छवि, जिसे लिखा है महाकवि श्याम नारायण पांडे जी ने। इस वीडियो को आगे देखने से पहले चैनल सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। करो अवचेत करो चेतक की डाप सुनाई दी, भागो भागो भाग चलो भाले की नोक दिखाई दी। चेतक क्या बड़वानल है वह उड़ती आग जला दी है, विजय उसी के साथ रहेगी ऐसी बात चला दी है। दौड़ाता अपना घोड़ा अरि जो भागे बढ़ जाता था, उछल मौत से पहले उसके सिर पर वह चढ़ जाता था। लड़ते लड़ते रख देता था टाप कूद कर गहरों पर, हो जाता था खड़ा कभी अपने चंचल दो पैरों पर। आगे आगे बढ़ता था वह बूढ़े न पीछे मुड़ता था, बाज नहीं खगराज नहीं पर आसमान में उड़ता था। पता नहीं था संगर में फिर पलक भांपते धमक गया, बार किया संघार किया छिप गया अचानक चमक गया। लड़ता था वह बाजी लगाकर बाजी अपने प्राणों की, करता था परवाह नहीं वे भाला बरछी बाणों की। फाड़ फाड़ कर कुंभस्थल मदमस्त गजों को मर्दन कर, दौड़ा सिमटा जमा उड़ा पहुंचा दुश्मन की गर्दन पर। चेतक अरि ने बोल दिया चेतक के भीषण वारों से, कभी न उड़ता था दुश्मन की लहू भरी तलवारों से। उड़ा हवा के घोड़े पर हो तो चेतक सा घोड़ा हो, ले ले विजय मौत से लड़ ले जिसका ऐसा घोड़ा हो। बारडोली है यहीं यहीं पर है समाधि सेनापति की, महातीर्थ की यही वेदिका यही अमर रेखा स्मृति की एक बार आलोकित कर रहा। यही हुआ था सूर्य अस्त, चला यहीं से तिमिर हो गया अंधकार में जग समस्त। आज यहीं इस सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूँ, आज यही पावन समाधि पर दीप जलाने आया हूँ। आज इसी छतरी के भीतर सुख दुख गाने आया हूँ, सेनानी की चिर समाधि से आज जगाने आया हूँ। सुनता हूँ वह जगा हुआ था जौहर के बलिदानों से, सुनता हूँ वह जगा हुआ था बहनों के अपमानों से। सुनता हूँ ली थी अंगड़ाई अरि के अत्याचारों से, सुनता हूँ वह गरज उठा था कड़ियों की झनकारों से। सजी हुई है मेरी सेना पर सेनापति सोता है, उसे जगाऊंगा विलंब महासमर में होता है। आज उसी के चरितामृत में व्यथा कहूँगा दीनों की, आज यहीं पर रुदन गीत में गाऊंगा बलहीनों की। आज उसी की अमर वीरता व्यक्त करूँगा गानों में, आज उसी के रण कौशल की कथा कहूँगा खानों में। पाठक तुम भी सुनो कहानी आँखों में पानी भरकर, होती है आरंभ कथा बोलो मंगल कर सिंकर। भैंस रही अब प्रकृति हटाकर मुख से अपना घूंघट पट, बालक रवि को ले गोदी में धीरे से बदली करवट। परियों की उतरी रवि गिरडे घुली मिली रज कनकन में, खिलने लगे कमल दिन करके स्वर्णिम करके चुंबन से। मलयानिल के मृदजों से उठे लहरियां सरसर में, रवि की मृदुल सुनहली किरण देख लगी खेलने निर्झर में। फूलों की सांसों को लेकर लहर उठा मारुति वन वन, कुसुम पंखड़ियों के आंगन में थिरक थिरक अली के नर्तन। देखी रवि ने रूप रासनी ओसों के लघु दर्पण में, रक्त रश्मियां फैल गई गिरी अरावली के कड़कड़ में। इसी समय में वाड़ देश की कटारियां खनखना उठी, नागिन सी डर देने वाली तलवारें झंझना उठी। धारण करके सरिया वाना हाथों में ले ले भाले, वीर महाराणा से ले खिल उठे बाल भोले भाले। विजयादशमी का वासर था उत्सव के बाजे बाजे, चले वीर आखेट खेलने उछल पड़े ताजे ताजे। राणा भी आखेट खेलने शक्ति सिंह के साथ चला, पीछे चारण वंश पुरोहित भाला उसके हाथ चला। भुजा फड़कने लगी वीर की अब शकुन जतलाने वाले, गिरी तुरंत तलवार हाथ से पावक बरसाने वाली। बतलाता था यही अमंगल बंधु बंधु कारण होगा, यही भयावह रण ब्राह्मण की हत्या का कारण होगा। अब शकुन की परवाह न की, आवाज न रुकने वाला था, ओ हमारी स्वतंत्रता का झंडा रुकने वाला था। घोर विपिन में पहुंच गए कातरता के बंधन तोड़े, हिंसक जीवों के पीछे अपने अपने घोड़े छोड़े। भीषण वार हुए जीवों पर तरह तरह के शोर हुए, मारो ललकारो के रहो जंगल में चारों ओर हुए।
चीता आया हुआ बाघ शेर बासुर हुआ आखेट करो, छेको हृदय रक्त ले निज वर्षे को भेंट करो, लगा निशाना ठीक हृदय में रक्त भगा जाता है वह, चीते को जीते जी पकड़ो रीछ भगा जाता है वह। बूढ़े पखेरु भाग गए मृग भय से सशक्त सिंहार भगे, क्षण भर थमकर भगे मत्त गज हरिण हरर के हार भगे। नरम हृदय को मल मृग छोने ढोंक रहे थे इधर उधर, एक प्रलय का रूप खड़ा था मेवाड़ी दल गया जिधर, किसी कंदरा से निकला है भयाणी में फंस गया कहीं, दौड़ रहा था दलदल में घस गया कहीं। लचकीली तलवार कहीं पर उलझ मुड़ जाती थी, टाप गिरी कठिन शिला पर चिंगारी उड़ जाती थी। हाय के हुंकारों से भीषण रंकारों से कोलाहल मच गया भंगर, मेवाई ललकारों से एक केसरी सोता था बन के गिर गहवर के अंदर, रोगों की दुर्गंध हवा से फैल रही थी इधर उधर। सिर के केसर हिल उठते जब वह हवा में रुकती थी, झुरझुर फैली टांगे अवनी पर मासा बजती थी घुरघुर। निश्वासों के साथ लार थी गलफर से चूती तरतर, खून सने तीखे दांतों से मौत कांपती थी थर। अंधकार की चादर ओढ़े निर्भय सोता था नाहर, मेवाड़ी जन्म गया से कोलाहल होता था बाहर। कल से जग गया केसरी अलसाई, आंखें खोली झुंझलाया कुछ गुर्राया, जब सुनी शिकारी की बोली पर गुर्राता पुनः सो गया नाहर वह। आजादी से तनिक न की परवाह किसी से, रचक न डरा न वादी से। पर कोलाहल किलकारों पर किलकारे उसके कानों में पड़ती थी, ललकारों पर ललकारे सो न सका उड़ गया क्रोध से, अंगड़ा कर तन झाड़ लिया, हिलस उठा गिर गहवर जब नीचे मुख कर चिंगाड़ लिया। सिला फट उठी हिले तर टूटे व्योम वितान गिरे, सिंहनाद सुनकर भय से जंजित पट्ट उतान गिरे। धीरे धीरे चला केसरी आंखों में अंगार लिए, लगे घेरने राजपूत भाला बरछी तलवार लिए, वीर केसरी रुका नहीं उन क्षत्रिय राजकुमारों से, डरा न उनकी बिजली सी गिरने वाली तलवारों से। छका दिया कितने जन को कितनों को लड़ना सिखा दिया, हमने भी अपनी माता का दूध पिया है दिखा दिया। चेत करो तुम राजपूत हो राजपूत अब ठीक बनो, मौन कह दिया सभी से हम सा तुम निर्भीक बनो। हम भी सिंह तुम भी हो पाला भी है आन पड़ा, आओ हम तुम आज देख ले हम दोनों में कौन बड़ा। घोड़ों की घोड़दौड़ रुकी, लोगों ने बंद शिकार किया, शक्ति सिंह ने हिम्मत करके उस पर वार किया। आहन की बिगड़ी न बात चंडी के भीषण वाहन की, कठिन तड़ित सा तड़प उठा कुछ भाले की परवाह न की। काल सद राणा प्रताप जड़ तीखा सूल निराला ले, बड़ा संग की ओर झपट कर अपना भीषण भाला ले। ठहरो कहा सिंह को लक्ष्य बनाकर ललकारा, शक्ति सिंह तुम हटो सिंह को मैंने अब मारा। राजपूत अपमान न सहते परंपरा की बान यही, हटो कहा राणा ने पर उसकी छाती उत्तान रही। आगे बढ़कर कहा लक्ष्य को न मार नहीं सकते हो तुम, बोले उठा राणा प्रताप ललकार नहीं सकते हो तुम। शक्ति सिंह ने कहा बने हो चलाने वाले तुम, पड़े नहीं हो शक्ति सिंह सम किसी वीर के पाले तुम। क्यों कहते हो हटो वीर नहीं रणवीर नहीं, क्या सीखा है कहीं चलाना भाला बरछी तीर नहीं। बोला राणा क्या बकते हो मैंने तो कुछ कहा नहीं, शक्ति सिंह बकरे का या आखिर तुम्हारा रहा नहीं। राजपूत कुल के कलंक धिक्कार तुम्हारी वाणी पर, बिना हेतु के झगड़ पड़े जो बच गिरे उस प्राणी पर। राणा का सत्कार यही, क्या बंधु हृदय का प्यार यही, क्या भाई के साथ तुम्हारा है उत्तम व्यवहार यही। अब तक का अपराध क्षमा आगे को काल निकाल आया, तेरा काम तमाम करेगा मेरा भीषण भाल आया। बात काट कर राणा की वह शक्ति सिंह फिर बोल उठा, डोल उठा मेवाड़ देश इस बार हलाहल बोल उठा। धार देखने को जिसने तलवार चला दी उंगली पर, उसी अवसर पर शक्ति सिंह पर खेल गया अपने जी पर। बार बार कहते हो तुम क्या अहंकार है भाले का, ध्यान नहीं है क्या कुछ भी मुझ भीषण रणमत वाले का। राजपूत हूँ मुझे चाहिए ऐसी कभी सलाह नहीं, तुष्ट रहो या रुष्ट रहो तुमको इसकी परवाह नहीं। रुक सकता है प्रताप मेरे उद्गार नहीं, बिना युद्ध के अब कदापि हूँ किसी तरह उद्धार नहीं। मुख सम्मुख ठहरा हूँ मैं रण सागर में लहरा हूँ मैं, हो न युद्ध इस नम्र विनय पर आज बना बह रहा हूँ मैं। विष बिखेर कर बैर किया राणा से ही क्या, लाखों से लगी बरसने चिंगारी राणा की लोहित आंखों से। क्रोध बड़ा आवेश बड़ा ना वार न रुकने वाला है, कहीं कहीं पर यही हमारा मस्तक झुकने वाला है।
सुनकर राणा शक्ति सिंह से बोला, ठहरो ठहरो तुम, ऐ मेरे भीषण भाला भाई, पर लहरो लहरो तुम, पीने का है यही समय, इच्छा बस शोणित पी लो तुम, बढ़ो बढ़ो अवच्य स्थल में घुसकर विजय अभी लो तुम। शक्ति सिंह आखिर तुम्हारा करने को तैयार हुआ, लो कर में करवाल मची, अब मेरा तुम पर वार हुआ। खड़े रहो भाले ने तन को लून किया, अब लून किया, खेद महाराणा प्रताप ने आज तुम्हारा खून किया। देख भक्ति भाग क्रोध की, शक्ति सिंह भी क्रुद्ध हुआ, हाँ कलंक की वेदी पर फिर उन दोनों का युद्ध हुआ, कूद पड़े वे अहंकार से भीषण रण की ज्वाला में, रणचंडी भी उठी रक्त पीने को भरकर प्याला में। उन्हें लगे बार हर के से, एक लिंग प्रतिकूल हुए, मौत बुलाने वाले उनके 30 क्षण सरसूल हुए, क्षण क्षण लगे पैतरा देने, बिगड़ गया रुख भालों का, रक्षक कौन बनेगा अब इन दोनों रणमत वालों का। दोनों का यह हाल देख बंदीवी भी उड़फाड़ रही, भाई भाई के विरोध से कांप उठी मेवाड़ मही, लोग दूर से देख रहे थे भय से उनके वारों को, किंतु रोकने की न पड़ी हिम्मत उन राजकुमारों को।